Hello, I'm Romila. Welcome back to English Grammar Series. In today's session, we'll be discussing the concept of singular and plural. So, singular plural kya hai? Basically, numbers hai. Singular ka matlab hai one, ek, and plural hai more than one, ek se zyada. Okay? One apple, many apples, more than one. Okay? Singular, plural. ठीक है? How plurals are formed? Okay? देखते हैं plurals कैसे बनते हैं. In some words, we simply add an S. N में बस S add कर दो and plural बन जाता है. जैसे girl, girls, boy, boys, apple, apples. बस S add कर दिया last में. Okay? Kilo, kilos, photo, photos. बस S add कर दो and you get your plural. In some cases, we add ES. Okay? Mango, mangoes. ES add कर दिया. Kiss, kisses. Tax, taxes. We add ES to get the plural. In some cases, we change the Y into I. Y होता है, उसे change कर देते हैं into I, plus ES add कर दिया, जिसे baby, babies, the Y becomes I. City, cities, again the Y changes into I. Lady, ladies, okay, so in all these words, Y becomes I, plus ES. Next है, Changing F or FE into V. F को change कर देते हैं into V. F की जगह V लेते हैं. Plus ES. Okay? जिसे knife becomes knives. Knife का plural क्या है? Knives. Not knives. Okay? F change होता है. F becomes V. V use होता है F की जगह पे. Same with wife. Wives. Not wives. Okay? Leaf. Leaves. Half. Halves. Calf, calves, okay? Calf का भी same है, calf. And plural है calves, not calves, okay? Half, halves, okay? लेकिन, सब words में नहीं होता change, okay? In some words, जैसे handkerchief, यहाँ पे भी F है, लेकिन ये change नहीं होता, ये F ही रहता है, plural में भी. Handkerchief, handkerchiefs, not handkerchiefs. यहाँ पे F does not change into B. ओके सो सारे वर्ड्स में चेंज नहीं होता कुछ एक्सेप्शंस है जैसे हैंडकर्चिफ प्रूफ वन प्रूफ मेनी प्रूफ्स नॉट प्रूव्स यहाँ पे भी वी नहीं आता एफ ही आता है क्लिफ क्लिप्स नॉट क्लिव्स ओके नेक्स्ट है चेंजिंग द वॉवल इन सम केसेस वी चेंज द वॉवल जैसे मैन है इट बिकम्स मेन वन मैन मेनी मेन तो ए बिकम्स ई वॉवल चेंज हो गया ए की जगह पे ई आ गया Same with woman, A becomes E, woman, women, one woman, many women. Mouse, mice, one mouse, many mice, okay? यहाँ पे भी vowel change हो गया, okay? O becomes I. Tooth, teeth, again the vowel is changing, okay? O की जगह E आ गया, tooth मतलब एक दांत, okay? And more than one is teeth, tooth and teeth, okay? नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है यहाँ पर फर्स्ट क्या है सम नाउन्स हैव द सिंगुलर एंड प्लूरल अलाइक सो कुछ नाउन्स का सिंगुलर एंड प्लूरल सेम होता है सिंगुलर प्लूरल में अलग अलग नहीं होता जैसे शीप डियर फिश एयरक्राफ्ट स्पेसक्राफ्ट सिंगुलर भी शीप है प्लूरल भी शीप है ओके शीप डियर वन शीप वन डियर मेनी डियर One fish, many fish. There are many fish in the sea, not many fishes in the sea. Okay? One aircraft, many aircraft, not aircrafts. Okay? Same with spacecraft. Next है क्या? Some nouns are only used in plural. कुछ nouns का सिर्फ plural form ही use होता है, जैसे scissors, spectacles. Basically जो words, जो चीजें pairs में आती है, जैसे scissors. A pair of scissors. Okay, give me the pair of scissors, give me the scissors, not give me the scissor. क्योंकि it is a pair of scissors. So, जो चीजें pairs में आती है, वो plural ही use होता है. Okay, spectacles, trousers, pants, jeans, shorts. Okay, ये plural में ही आता है because pairs होते हैं. Okay, दो होते हैं ना. Some nouns look plural, but are in fact singular. दिखने में plural दिखते हैं. Mathematics, physics, electronics, news, क्योंकि S आया है last में, लेकिन ये singular ही है, plural नहीं है, okay? Electronics, news, mathematics, physics, ये singular ही है, okay? सिर्फ दिखने में plural दिखते हैं because of the S.
एंड लास्ट पॉइंट, सम कलेक्टिव नाउन्स आर ऑलवेज यूज्ड एज प्लूरल्स. कुछ कलेक्टिव नाउन्स होते हैं, कलेक्टिव नाउन्स क्या है, जो विच रिप्रेजेंट अ ग्रुप और अ कलेक्शन, जैसे कैटल, ओके, अ ग्रुप ऑफ कैटल, अ हर्ड ऑफ कैटल, राइट, वो प्लूरल ही है. पीपल, पीपल रिप्रेजेंट्स ऑल द पीपल, तो प्लूरल ही है, राइट. पुलिस, द पुलिस इज हियर, द पुलिस अराइव्ड, तो पुलिस मतलब अ ग्रुप ऑफ पुलिसमैन, ओके, तो वो भी प्लूरल ही है, ओके. सो सम कलेक्टिव नाउन्स आर ऑलवेज यूज्ड एज प्लूरल्स. नेक्स्ट, कंपाउंड नाउन्स. कंपाउंड नाउन्स क्या होता है, एनी वर्ड विच इज मेड अप ऑफ टू थ्री वर्ड्स, विच इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू और थ्री वर्ड्स. जैसे ये देख रहे हो यहाँ पे हाइफन है, डैश है यहाँ पे, ओके, राइट, या स्टेप सन, ओके, इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स. कमांडर इन चीफ, इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री वर्ड्स. तो ऐसे वर्ड्स को कंपाउंड वर्ड्स बोलते हैं या कंपाउंड नाउन्स बोलते हैं. तो उनका सिंगुलर प्लूरल क्या होता है, कमांडर इन चीफ. कमांडर इन चीफ का प्लूरल है कमांडर्स इन चीफ, नॉट कमांडर इन चीफ्स, ओके, कमांडर्स इन चीफ. इन लॉ का प्लूरल है इन लॉज, दीज आर माई इन लॉज, ओके. सन इन लॉ, सन्स इन लॉ, नॉट सन इन लॉज, सन इन लॉज नहीं होता, सन्स इन लॉ, ओके. वन सन इन लॉ, टू सन्स इन लॉ, ओके, नॉट सन इन लॉज. सेम विद डॉटर इन लॉ, डॉटर्स इन लॉ, नॉट डॉटर इन लॉज, ओके. पासर बाय, पासर्स बाय, ओके, पासर बाय, पासर्स बाय, नॉट पासर बायज. स्टेप सन, स्टेप सन्स, ये तो सिंपल है, स्टेप डॉटर, स्टेप डॉटर्स, ओके. सो नोट करो यहाँ पर, कमांडर्स इन चीफ, नॉट कमांडर इन चीफ, इन लॉज, सन्स इन लॉ, डॉटर्स इन लॉ, ओके. सो कंपाउंड नाउन्स में ध्यान दो कि सिंगुलर प्लूरल कैसे होता है. नेक्स्ट, नाउ मेनी नाउन्स आर टेकन फ्रॉम फॉरेन लैंग्वेजेस. बहुत सारे वर्ड्स फॉरेन लैंग्वेजेस से डिराइव हुए हैं. दे कीप द ओरिजिनल प्लूरल फॉर्म. जैसे ये वर्ड्स लैटिन से आए हैं, इंडेक्स, इनका प्लूरल देखो इंडाइसेस, ये लैटिन वर्ड है लेकिन वो इंग्लिश में भी वही यूज होता है, इंडाइसेस. फॉर्मूला, उसका प्लूरल एक्चुअली है फॉर्मूले, फॉर्मूलाज भी बोलते हैं इंग्लिश में, लेकिन द एक्चुअल प्लूरल फॉर्म इज फॉर्मूले, ओके, फॉर्मूले. रेडियस, रेडियस का प्लूरल है रेडियाई, ओके, रेडियाई, नॉट रेडियसेस. मेमोरेंडम का प्लूरल होता है मेमोरेंडा, ओके. तो ये सारे वर्ड्स लैटिन है, ओके, लैटिन से आए हैं. सो नाउ यू ऑल हैव सम वर्ड्स फ्रॉम ग्रीक. क्राइसिस सिंगुलर है, क्राइसिस प्लूरल है, देखो द आई बिकम्स एस, वन क्राइसिस, मेनी क्राइसिस. बेसिस, बेसिस, ओके. फेनोमिनन, वन फेनोमिनन, मेनी फेनोमिना, ओके, फेनोमिना प्लूरल है. क्राइटेरियन, क्राइटेरिया, व्हाट इज द क्राइटेरिया, व्हाट इज द क्राइटेरिया नहीं, व्हाट आर द क्राइटेरिया, व्हाई, बिकॉज क्राइटेरिया प्लूरल है, एक से ज्यादा, ओके. क्राइटेरियन मतलब वन, व्हाट इज द क्राइटेरियन, व्हाट आर द क्राइटेरिया, ओके. क्राइटेरियन सिंगुलर है, क्राइटेरिया प्लूरल है. सो आई होप द डिफरेंस इज क्लियर. नेक्स्ट, नाउ सम नाउन्स हैव टू प्लूरल फॉर्म्स. कुछ नाउन्स के दो प्लूरल्स होते हैं एंड दोनों के अलग अलग मीनिंग्स होते हैं. लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, द वर्ड क्लॉथ, कपड़ा, इसके दो प्लूरल्स हैं, एक है क्लॉथ्स, एक है क्लोथ्स. यहाँ पे बस एस ऐड हुआ है, यहाँ पे ई एस ऐड हुआ है. क्लॉथ मतलब ये, इसको भी क्लॉथ बोलते हैं, जैसे साफ सफाई करने का, पोछा लगाने का जो कपड़ा होता है उसे भी क्लॉथ बोलते हैं. एंड जो कपड़े पहनते हैं उसका भी सिंगुलर क्लॉथ ही होता है, लेकिन प्लूरल में दोनों का अलग है, यहाँ पे क्लॉथ्स है एंड इसे क्लोथ्स बोलते हैं. सो सी, टू प्लूरल फॉर्म्स विद डिफरेंट मीनिंग. सिंगुलर सेम ही है लेकिन प्लूरल अलग है एंड दोनों के मीनिंग्स भी अलग है, क्लॉथ्स एंड क्लोथ्स. नेक्स्ट, सम नाउन्स हैव टू और मोर मीनिंग्स इन द सिंगुलर बट ओनली वन इन द प्लूरल. सिंगुलर में दो मीनिंग्स होते हैं, सेम ही वर्ड है लेकिन दोनों के मीनिंग लेकिन मीनिंग अलग अलग हो सकते हैं, एंड प्लूरल में एक ही मीनिंग है. जैसे द वर्ड प्रैक्टिस, सेम वर्ड है लेकिन उसके दो मीनिंग्स है सिंगुलर में, प्लूरल में एक ही मीनिंग है. प्रैक्टिस का एक मीनिंग है हैबिट और अ कॉमन प्रोसीजर, एंड दूसरा मीनिंग है एक्सरसाइज और एप्लीकेशन ऑफ अ प्रोफेशन. जैसे ब्रशिंग, सुबह उठ के यू ब्रश योर टीथ, दैट इज योर कॉमन प्रैक्टिस, दैट इज योर डेली प्रैक्टिस, योर डेली रूटीन, अ कॉमन हैबिट, तो वो भी प्रैक्टिस है.
एंड डांस प्रैक्टिस या स्पोर्ट्स प्रैक्टिस द एक्सरसाइज और एप्लीकेशन ऑफ अ प्रोफेशन वो भी प्रैक्टिस है. सो दो अलग अलग मीनिंग्स है सिंगुलर में, लेकिन प्लूरल में एक ही मीनिंग है हैबिट्स कॉमन प्रैक्टिसेस. ओके नेक्स्ट उल्टा है टू और मोर मीनिंग्स इन प्लूरल. प्लूरल में दो या ज्यादा मीनिंग्स है, सिंगुलर में सिर्फ एक मीनिंग है. जैसे द वर्ड स्पेक्टिकल, स्पेक्टिकल सिंगुलर में देयर इज ओनली वन मीनिंग, अ साइट शो और परफॉर्मेंस. अ शो इट वाज अ स्पेक्टिकल, इट वाज अ परफॉर्मेंस, इट वाज अ शो. एंड प्लूरल में दो मीनिंग्स है, एक है साइट्स शोज और परफॉर्मेंसेज, मेनी स्पेक्टिकल्स मेनी शोज मेनी परफॉर्मेंसेज. एंड दूसरा मीनिंग है चश्मा आई ग्लासेस. ओके ये भी स्पेक्टिकल है और स्पेक्टिकल्स एंड दीज आर स्पेक्टिकल्स. तो प्लूरल में दो मीनिंग्स है, सिंगुलर में एक ही मीनिंग है. राइट नेक्स्ट सम नाउन्स हैव डिफरेंट मीनिंग्स इन सिंगुलर एंड प्लूरल. कुछ नाउन्स के सिंगुलर में अलग मीनिंग है एंड प्लूरल में अलग मीनिंग है. जैसे द वर्ड गुड सिंगुलर है, इसका मतलब है बेनिफिट वेलबींग, दिस इज फॉर योर ओन गुड, मतलब ये तुम्हारे अच्छे के लिए है. गुड सिंगुलर है. लेकिन गुड्स, गुड्स का मतलब क्या है? मर्चेंडाइज सामान. डिड यू ब्रिंग इन द गुड्स? मर्चेंडाइज सामान. ओके सो प्लूरल में अलग मीनिंग है, सिंगुलर में अलग मीनिंग है. रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट का मतलब है रिगार्ड, यू शुड गिव हिम सम रिस्पेक्ट. सिंगुलर में अलग मीनिंग है, प्लूरल में क्या है? रिस्पेक्ट्स. रिस्पेक्ट्स मतलब कॉम्प्लीमेंट्स, द पीपल गैदर टू पे देयर रिस्पेक्ट्स. तो यहाँ पे रिस्पेक्ट्स का मीनिंग अलग है. फोर्स, फोर्स सिंगुलर में मतलब है स्ट्रेंथ एंड प्लूरल में फोर्सेस का मतलब है ट्रूप्स, जैसे आर्म्ड फोर्सेस, द आर्म्ड फोर्सेस. सी सिंगुलर में अलग मीनिंग है, प्लूरल में अलग मीनिंग है. ओके नेक्स्ट करेक्ट यूसेज. द फॉलोइंग नाउन्स आर यूजुअली अनकाउंटेबल. सो ये जो एग्जाम्पल्स है, these nine words that you can see, these are considered uncountable. Uncountable क्या है? जो count नहीं हो सकता, जैसे milk, oil, sugar, जो हमने countable और uncountable में देखा था, जो count नहीं हो सकता, जैसे give me a milk, give me one milk, give me two milks, countable नहीं है, right? Uncountable है. तो ये सारे nouns uncountable होते हैं, जैसे advice, scenery, information, luggage, work. सीनरी, सीनरीज नहीं होता, इंफॉर्मेशन नहीं होता, एडवाइसेस नहीं होता, बिकॉज इट इज अनकाउंटेबल. ओके सो एडवाइस, सीनरी, इंफॉर्मेशन, लगेज, वर्क, वेदर, ट्रैफिक, फर्नीचर, ब्रेड, ये सारे अनकाउंटेबल होते हैं. लेट्स टेक अ फ्यू एग्जाम्पल्स. ये सारे रॉन्ग है, ये सारे राइट है. ओके ही गेव मी एन एडवाइस. ही गेव मी एन एडवाइस नहीं बोलते, ही गेव मी सम एडवाइस. He gave me a piece of advice. An advice क्यों नहीं बोलोगे? क्योंकि यहाँ पे your meaning, अब meaning क्या है कि उसने मुझे एक advice दी. Now advice uncountable है, तो एक advice, दो advices ऐसे नहीं होगा. Okay? Because it is uncountable. इसलिए he gave me an advice is incorrect. तो आप क्या बोलोगे? He gave me some advice. और he gave me a piece of advice. Why? Because it is uncountable. Same with information. I need an information is incorrect. He gave me some information or I need some information. I need a piece of information. This is the correct usage. Same with work. I have a work to do. Incorrect. I have some work to do. Why? Because uncountable hai. The sceneries here are beautiful. Incorrect hai. The scenery here is beautiful. So you can see all these are uncountable. Okay. So advice, information, work, scenery, luggage. ये सारे वर्ड्स अनकाउंटेबल अनकाउंटेबल होते हैं, इसलिए दिस इज द राइट वे टू यूज दीज वर्ड्स. आई होप दिस इज क्लियर. सो दिस इज इट फॉर टुडेज सेशन. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ सिंगुलर एंड प्लूरल. इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क दोज इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो. इफ यू आर एंजॉइंग द ग्रामर सीरीज सो फार, यू कैन सब्सक्राइब टू दिस चैनल. थैंक यू फॉर वॉचिंग. आई सी यू ऑल इन द नेक्स्ट सेशन.